अरे तुम्हें क्या हो रहा है? चल रहा है, क्या हो रहा है? देखना है। आगे जाए। इतने में आकाश वाला और अभी मैं नाइट शिफ्ट करके बस। आया हूँ, अब चैन से सोने भी नहीं दे रहे हैं मुझे। ये इतने सारे अलार्म क्यों बज रहे हैं? अरे भाई तो मुझे क्या पता, आतंकवादी घड़ियों की वजह से मैं उठ गया हूँ। सब क्या चल रहा है? इसने भी मजाक किया ना, बिल्कुल भी फनी नहीं है। ये सब तुम्हारे फन के लिए किसी ने नहीं किया। रोज सुबह 4 बजे के बाद घर के काम शुरू हो जाता है। तुम लोगों को मिलकर वही करता और तुम्हारे पास सिर्फ 20 मिनट है तैयार। क्या? मैं और काम? और मैं क्यों काम करूं? ये तो इसकी गलती वजह से हुआ है ना सब। मैं नहीं काम करूंगी, कोई मुझसे नहीं होगा ऐसे। अरे गाय को नहीं करेगी, बाबा ने ऑर्डर दिया है। बाबा बोला करने का है मतलब करने का है, बात ही करते में कोई ऑप्शन नहीं है तेरे पास, समझ ले। तो उसकी अर्धांगिनी है, जो उसकी गोचियों में उसका साथ दे सकती है, तो सजा भी साथ में काटने का ना। ये क्या है? देखो तेजस, परेश ने मुझे तुम दोनों की सजा का संचालन करने के लिए भेजा है। तुम्हें सब काम करना पड़ेगा और वो भी बिना शोरगुल के। चलो काम पे लग जाओ, मुझे अभी सोना है, आवाज मत करो। चला भाई चलो आप सुबह सुबह उठ के काम करूं, ये काम का इंसाफ है। इंसाफ वाह, तो मस्त इंसाफ है। एक मालूम पड़ेगा ना, तुम लोगों को लगता है साइड सुबह उठ के काम करती है हलवा है, अभी मालूम पड़ेगा ना तुम लोग का कितना जलवा है। चला काम पे लगने का। तैयार होगा 20 मिनट में कॉल करेंगे। बरोबर सोना 20 मिनट ही, चल पलटी मार। निकल जाओ, दरवाजा बंद करो।